होगी लेकिन ओके आप सोचो ना. हिंट Think दे करो. दो प्लीज. नहीं, नो हिंट, नो चीटिंग. नहीं चीटिंग नहीं ये करूंगी चीटिंग बस. नहीं, हिंट देना भी चीटिंग ही होता है. आप थिंक करो और बोलो. एंग्री बर्ड. Angry bird is not a bird. Angry bird is a bird. No, angry bird is not a bird. Yeah, but it does fly. It does fly. It does fly. It flies. आप एंग्री बर्ड बनते हो ना, आप फ्लाई कर पाते हो. हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल. कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे. और आज हम एक गेम खेल रहे बर्ड्स दैट हु नोज द मोस्ट चैलेंज ऑफ द बर्ड्स. और ऑल्सो और नाउ इन बर्ड जो गेम प्ले करने वाली हो, चैलेंज करने वाली हो, वो किसके साथ करने वाली हो? आप. मम्मा के साथ करने वाली हो, जबकि पता है मम्मा विन हो जाएगी. नहीं मैं होंगी. आप सबका वेलकम जो है आज टिया ने किया है. तो आप लोग बताइए आप सब लोग कैसे हैं और हम लोग कैसे हैं टिया? अच्छे हैं. हम लोग अच्छे हैं, हम लोग एकदम ठीक है. तो आज जो हमारा गेम होने वाला है वो कौन सा गेम चैलेंज होने वाला है? बर्ड चैलेंज. बर्ड्स गेम चैलेंज. तो देखते हैं कौन विन होता है. वैसे मम्मा विन होगी. नहीं मैं ही विन होंगी. हाउ डू यू नो? क्योंकि जब हम एवरी सिंगल डे वीडियो बनाते हैं ना, समटाइम्स तो देन मैं विन हो जाती है, तो इसलिए मैं विन हो जाऊंगी. विन हो जाएगी. तो देखते हैं. वैसे इसको मुझसे ज्यादा बर्ड्स के मीम आते हैं, लेकिन देखते हैं आज कौन विन होता है, मम्मा की टिया. ठीक है ना? ओके तो मैं स्टार्ट करूंगी. फ्लामिंगो. पैरट. ब्लू जे. पिकॉक. स्पैरो. क्रो. किंगफिशर. वाइल्ड गीज. डक. ऑस्ट्रिच. हाँ आपने बोला था. नहीं बोला मैंने. हाँ ये सामने. ऑस्ट्रिच. ओके. पैरेट. मम्मा ने बोल दिया था. Easy. I mean penguin. Owl. Chicks. Pigeon. Cuckoo. अच्छे से नहीं बोलना. और Swan. Okay. पता नहीं प्लीज. एक हिंट दे दो प्लीज. हिंट दे दो तो तो आप मम्मा विन हो जाएगी. हिंट. गुड जॉब. just kidding. Mena. हाँ. Mena is a bird. Okay. Toucan. Good job. Falcon. ब्लू जे ऑलरेडी बोल दिया ना. स्पैरो. बोल दिया आपने ऑलरेडी. फ्लेमिंगो. आपने बोल दिया है. किंगफिशर. बोल दिया है. hen. Yes, good job. Pigeon. Rooster. Good job. मैंने दो चिकन ले लिए. Peacock. Okay, butterfly.
बटरफ्लाई तो ऊपर फ्लाई करते हैं फ्लाई तो करते पर हैं बटरफ्लाई इज नॉट बर्ड. नो फ्लाई करते है आस्क डैडी. अबे फिर बटरफ्लाई बर्ड थोड़ी होता है. Butterfly insect होता है. bird इंसेक्ट नहीं. होता है. What is it? What is it? What is it? ओके चलो. तुम हिंट प्लीज दो मैं कोई हिंट नहीं दूंगी क्योंकि मम्मा विन होने वाली है अभी. मैं सच में सोच रही थी आज से टिया विन होगी लेकिन ओके आप सोचो ना. हिंट दे दो प्लीज नहीं नो हिंट नो चीटिंग. नहीं चीटिंग नहीं ये करूंगी चीटिंग नहीं. हिंट देना भी चीटिंग ही होता है. आप थिंक करो और बोलो. एंग्री बर्ड Angry bird is not a bird. एंग्री बर्ड इज अ बर्ड No, angry bird is not a bird. Yes, but it does fly. It does fly. It does fly. It flies. आप एंग्री बर्ड बनते हो ना. आप फ्लाई कर पाते हो क्या? तो फिर टिया जल्दी से बताओ. टाइम वेस्ट मत करो. जल्दी जल्दी. मुझे पता तो नहीं टिया गेम लूज हो गई. तो भी नहीं क्रो क्रो. तो मम्मा जो है ये गेम विन हो गई. मम्मा ने ये गेम विन कर लिया. मम्मा जो है ये गेम विन हुई है और टिया जो है ये गेम लूज हो गई है. कोई बात नहीं. नेक्स्ट टाइम विन हो जाओगे. नेक्स्ट टाइम विन हो जाओगे. हाँ ठीक है. तो चलिए आप लोग बताइएगा आप लोगों को हमारा आज का जो है ये व्लॉग कैसा लगा. हमारा बर्ड्स गेम चैलेंज कैसा लगा. तो टिया तो लूज हो गई. कोई बात नहीं. नेक्स्ट टाइम जो है टिया विन हो जाएगी. और आप भी इसी तरह अपने बच्चों के साथ एक्टिविटी कर सकते हैं ताकि बच्चों को नई नई चीज़ें सीखने को मिले. और बच्चों से बहुत सारी चीज़ें हम भी सीखते हैं. मुझे भी बहुत सारे नेम नहीं आते थे जो कि टिया ने ही सिखाया है. टिया ने ही बताया है. तो अभी ये लूज हो गई है लेकिन मुझे बताया भी इसने था. तो कोई बात नहीं टिया. नेक्स्ट टाइम आप विन कर जाओगे. डोंट बी सैड. तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में. आप ये लोग बताइएगा आप लोगों को ये गेम चैलेंज कैसा लगा और ये भी बताइएगा कि कौन गेम में विन हुआ है. उसने मुझे हिंट दिया अगर मैं हिंट दे दी तो आप विन हो जाते ना. मैंने डायरेक्टली बोला ना. तो आप लोग हिंट दे देना. आप लोग बताइएगा. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में. बाय बाय. बाय बाय.